एलॉन मस्क का साइबर ट्रक हुआ फेल। दोस्तों, आपने ये खबर तो सुनी होगी, पर क्या आपने इसकी वीडियो देखी है? अगर नहीं तो आज देख लीजिए। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे पहले एलॉन साइबर ट्रक के अंदर एक छोटा व्हीकल रखवा कर उसकी स्पेस दिखाते हैं। अब वो क्या करते हैं कि वो एक हथौड़े से अपने असिस्टेंट को कहते हैं कि नॉर्मल कार के डोर पे उस हथौड़े को मारो। फिर वो मारता है और वहाँ पे बैंड पड़ जाता है, पर साइबर ट्रक में मारने पर वो बैंड नहीं पड़ता है, जिससे इसकी ये साइबर ट्रक की ये पावर दिखाता है। इसके बाद जो हुआ उसने सबके होश उड़ा दिए। अब एलॉन एक बॉल को साइबर ट्रक के ग्लास पर फेंकने को बोलते हैं, पर इस बॉल से ग्लास टूट जाता है। जी हाँ, आपने सही सुना, इस बॉल से ग्लास टूट जाता है और वो वहाँ बैठे सारे लोगों को चौंका देते हैं। एलॉन मस्क को भी उम्मीद नहीं थी कि इस बॉल से उनके साइबर ट्रक का ग्लास टूट जाएगा। फिर वो वापस अपने असिस्टेंट को कहते हैं कि एक बार धीरे से बॉल फेंक के मार के देखो, और फिर वो टूट जाता है। अब एलॉन मस्क के पास कुछ बोलने के लिए बचा नहीं था, इसीलिए वो वहाँ से थैंक यू बोलकर गुस्से में वहाँ से चले जाते हैं और उनका साइबर ट्रक फेल हो जाता है।